चंचल यादव। आपके पिताजी का नाम? विश्वनाथ यादव। आप किस गांव के निवासी हैं? दोघरा सखापट्टी। थाना? पट्टी। जी। कुशीनगर। 15 आपकी साथ घटना हुई, क्या घटना हुई है? वो गाय का बाछी चोरी हुई। किसने चुराई? कल्लू यादव। किस गांव के निवासी हैं? और रही की। अमरही के। गाय कैसे चुरा ले गए? पिकअप से लाद कर लेकर भागे। क्या इसकी सूचना आपने किसी को दी? हाँ, 100 नंबर को दिए थे। दिया। क्या कहा 100 नंबर ने? कहा कि एप्लीकेशन दे दो, सुबह आकर थाने में। तो क्या आप नामजद तहरीर दे दी है थाने पे? अभी नहीं। देने जा रहे हैं?